दोस्तों, वैसे तो कहावत है दमा दम के साथ जाता है, और कई बार दमा हो, खांसी हो, हिचकी बहुत ज्यादा लग रही हो, बहुत ज्यादा भोजन से हमको अरुचि हो गई हो, ऐसे लोग इस प्रयोग को करके देखेंगे, हो नहीं सकता कि उनको लाभ ना मिले। छोटी पीपल शहद संग रोज प्रातः खाए, कुछ दिन तक जो नियम करे, दमा खांसी मिट जाए। ऐसे लोग जिनको दमा, खांसी, हिचकी इत्यादि हो, आधि ग्राम छोटी पीपल का चूर्ण शहद के साथ नियमित रूप से सेवन करने से हमारी खांसी, दम इत्यादि में हमको बहुत लाभ मिलता है। और इन चीजों से तो हमको निजात मिलती है, साथ ही साथ हमारी पेट की अग्नि भी प्रज्वलित रहती है। धन्यवाद।